आखिर चिड़िया भी फॉर्मेशन में क्यों उड़ती है? एक्चुअली इसके पीछे एक शानदार साइंस है। जैसे ही आगे वाली चिड़िया उड़ने के लिए फड़फड़ाती है तो इसके पंख के नीचे हाई प्रेशर क्रिएट होता है और पंख के ऊपर लो प्रेशर क्रिएट होता है, जो चिड़िया को अप और लिफ्ट प्रोवाइड करता है। ये उससे पीछे वाली चिड़िया को भी उड़ने में मदद करता है, और जो सबसे पीछे होती है उस चिड़िया को सबसे कम फड़फड़ाना पड़ता है। इसलिए ये शेप इन्हें लंबी दूरी तैयार करने में मदद करती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आगे वाला पक्षी हमेशा प्रेशर झेलता रहेगा। जब वो थक जाता है तो उसकी जगह कोई और पक्षी ले लेता है, जिससे काम का प्रेशर सिर्फ एक पक्षी पर नहीं पड़ता है। और ऐसी वीडियोस के लिए हमें फॉलो करें।